नमस्कार मित्रों, बाइक्स टेक्नो में आपका स्वागत है। मैं रिंकू शर्मा जटलाना से। बाइक के स्प्लेंडर प्लस उसका हमने इंजन खोला था, उसका पार्ट 1 वीडियो रिलीज हो चुका है। अब उसके बाद हम पार्ट नंबर 2 वीडियो बना रहे हैं। उसमें आप देखेंगे कि कैसे गियर बॉक्स क्रैंक फिटिंग की जाती है, इंजन को आगे साफ़ करके उसका सामान सारा ख़राद करके सारा सामान न्यू कैसे फिटिंग किया जाता है, इंजन वॉश करके तैयार है बिल्कुल। तो चलिए आज गियर बॉक्स फिटिंग कैसे की जाती है वो देखते हैं। देखिए मित्रों, इंजन का गियर बॉक्स जहाँ पे फिट होगा वो हाउसिंग, ये हमारा न्यू सामान, ये हमने सारा सामान धोकर वॉश करके रेडी किया हुआ है। ये देखिए, आज हम आपको बताएंगे कि कैसे इंजन का गियर बॉक्स और क्रैंक फिटिंग की जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं गियर बॉक्स फिटिंग। ये हमारी क्रैंक है, पहले गियर बॉक्स फिटिंग, ये सेकंड गियर, थर्ड गियर, वॉशर, उसके बाद न्यूट्रल गियर, फिर वॉशर। ये कंप्लीट वन शाफ्ट। सेकंड शाफ्ट इज ऑलरेडी रेडी। फोर्थ गियर, वॉशर, थर्ड गियर, ऐसे। पैकेज, ये हमारा गियर सेलेक्टर, न्यूट्रल गियर पत्ती। फुल पैकेज ऐसे। इसके बाद क्रैंक, ये हमारी क्रैंक, ये नए बेरिंग डाले गए हैं, ये नए बेरिंग डाले गए हैं। ये हमारी कनेक्टेड रोड
नहीं, पहले इसमें आपने देखा कि इसमें प्ले थी, ये पिन और अंदर इसके बेरिंग। थोड़ा इसको लुब्रिकेट करेंगे। ये बेरिंग भी लुब्रिकेट करें। ये मैग्नेट वाली साइड है, ये क्लच वाली साइड है। क्लच वाली साइड ऊपर आएगी बड़े आराम से। चोट मारने की जरूरत है। सिटी 100 या बॉक्सर मोटरसाइकिलें पहले आती थी, उनमें क्रैंक टाइट फिट जाती थी। कुछ मैकेनिक लोग जिन्हें नॉलेज नहीं है वो थोड़े से चोट मारते थे, क्रैंक की अलाइनमेंट खराब हो जाती थी और इंजन जो है वाइब्रेशन करता था। स्प्लेंडर में ऐसा नहीं है। उनमें क्या होता था, उनमें हीटर से पहले चैम्बर को अच्छे से गर्म करना पड़ता था, उससे आसानी से क्रैंक चल जाता था। तो जो हीट नहीं देते थे वो चोट मार के क्रैंक बिठाते थे यहाँ पे ऐसे अलाइनमेंट खराब हो जाती थी और उससे इंजन में वाइब्रेशन आती थी। स्प्लेंडर में ऐसा नहीं है, आराम से करते हैं। ये हमारी पैक है। एडजस्टिव, पहले एडजस्टिव लगाएंगे। एडजस्टिव जो है एक ही साइड लगाना चाहिए, दूसरी साइड नहीं लगाना चाहिए। दूसरी साइड कोई चिकनाई, जैसे कि ग्रीस, हम ग्रीस लगाते हैं, ऑयल भी लगा सकते हैं। पैकिंग, अब दूसरी साइड हम ग्रीस लगाएंगे।
सेकंड चैम्बर, ये किक रेचर्ड, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे इसमें बेरिंगों में। इसको बिठाएंगे अच्छे से। ये बैठ गया, क्रैंक को घुमा के देखेंगे, गियर शाफ्ट फ्री है। ये दूसरी साइड, ये गियर शाफ्ट हमारी फ्री है। बोल्ट लगाएंगे सबसे पहले, गियर सेलेक्टर वाला बोल्ट, ये सर्कल में ये शाफ्ट फ्री होनी चाहिए। उसके बाद
गियर बॉक्स कंप्लीट। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्लच पंप की कैसे फिटिंग की जाती है वो बताऊंगा। इस वीडियो में इतना ही।